हेलो दोस्तों मैं आज आपको बताऊंगा, यहाँ आप देख सकते हो ये है ओप्पो का A37F। अगर आपके पास ऐसा कोई फ़ोन आता है कि दोस्तों नेटवर्क का प्रॉब्लम है तो दोस्तों आप कैसे वो सॉल्व करना है, ठीक है। दोस्तों मैं आज इस वीडियो में फुल प्रोसेस बताऊंगा और दोस्तों ये 100% वर्किंग है, ठीक है। तो यार वीडियो को अंत तक आप ज़रूर देखिए। अगर आप इस चैनल में सबसे पहले वीडियो देख रहे हो तो यार चैनल को सब्सक्राइब करो। सब्सक्राइब करने के लिए आप जो वीडियो देख रहे हो उसके नीचे एक लोगो है सब्सक्राइब का, उसे एक बार क्लिक करके और बेल आइकन प्रेस कर दो, ठीक है ना, ताकि मैं जितना भी ऐसे फ़ोन रिपेयरिंग की वीडियोस इस चैनल में डालता हूँ उसका नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिलता रहे, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। सो लेट्स स्टार्ट। तो दोस्तों मैं आपको बता देता हूँ उसका एक्चुअली पूरा बोर्ड मैंने निकाला हुआ है, ठीक है। और दोस्तों ये रहा उसका बोर्ड। तो दोस्तों मैं आपको आसानी से मैं आपको बता देता हूँ, ठीक है ना। तो दोस्तों यहाँ आप देख सकते हो, सबसे पहले मैं आपको बता देता हूँ। और दोस्तों यहाँ आप देख सकते हो ये जो नेटवर्क है, ठीक है। तो दोस्तों मैं आपको यहाँ आप देख सकते हो, ठीक है। तो दोस्तों सबसे पहले आपको उसे उठा लेना है, ठीक है ना, ठीक है ना। और दोस्तों उसके बाद यहाँ से 2 पॉइंट को दोस्तों आपको नीचे यहाँ, ठीक है ना, अगर आपको दोस्तों ये चेक करना है मल्टीमीटर से, ठीक है। अगर आपके पास उसका लाइन जो है दोस्तों ये टूटा हुआ है, ठीक है ना, या दोस्तों ये ब्रेक हो गया है, ठीक है दोस्तों, उसे आप चेंज करने के अलावा, ठीक है, तो आप यहाँ से जंपर कर सकते हो यहाँ, ठीक है ना। दोस्तों ये आपको सबसे पहले उसको आपको दोस्तों मीटर का, ठीक है ना, बीप मोड में रख के, ठीक है, उसे आप चेक कर लेना है, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ आप देख सकते हो उसमें 2 पॉइंट होता है, ठीक है ना। और दोस्तों उसमें आपको दोनों पॉइंट को चेक करना है। अगर दोस्तों ये ठीक ठाक है, ठीक है, और दोस्तों आपको नेटवर्क नहीं आ रहा है तो दोस्तों यहाँ आप देख सकते हो, ठीक है, मैं आपको दिखा देता हूँ, ठीक है। दोस्तों आपको यहाँ से एक जंपर सीधा ये जो यहाँ आप देख सकते हो, ठीक है ना, मैं आपको और थोड़ा पास लेके मैं आपको दिखाता हूँ, ठीक है। और दोस्तों यहाँ आप देख सकते हो, ठीक है। दोस्तों आपको यहाँ एक जंपर कर देना है, ठीक है। जंपर करने के बाद दोस्तों आपका नेटवर्क जो है दोस्तों ये चलना स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है। तो यार आप ये तरीका आप आजमा सकते हो, आप देख सकते हो, ठीक है। और दोस्तों ये 100% वर्किंग है, ठीक है। तो दोस्तों ये हमारे चैनल का सबसे पहला वीडियो है यार, ठीक है। इस वीडियो को प्लीज़ लाइक कर दो यार, ठीक है। और दोस्तों इस चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब भी कर दो। और ये ट्रिक आपको काम में आया कि नहीं आया हो यार नीचे कमेंट करके ज़रूर बताओ, ठीक है। तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद एंड वंदे मातरम।